दिस इज नॉइज की तरफ से कलर फिट पल्स गो बज। दिखने में काफी अच्छी खासी है, लाइक लुक डिजाइन सब सही है, बोले तो खतरनाक। स्क्रॉलिंग भी काफी स्मूथ हो जाती है एंड 550 निट्स मैक्स ब्राइटनेस। और भी काफी सारे फीचर्स हैं लाइक 150 प्लस वॉच फेसेस, 100 से भी ज्यादा स्पोर्ट्स मोड विद ऑटो डिटेक्शन, हार्ट रेट, स्लीप मॉनिटरिंग, ब्लड ऑक्सीजन, फीमेल ऑटो ट्रैकर, मतलब भर भर के फिटनेस फीचर्स हैं विद काफी स्मूथ एंड कंफर्टेबल स्ट्रैप, जिससे हाथ में कोई भी इरिटेशन या फिर चुभन जैसा फील नहीं होता। और कॉल आने पर साइलेंट, क्विक रिप्लाई, रिजेक्ट या फिर कॉल को रिसीव भी कर सकते हो। Amazon पर 4.1 की रेटिंग है, तो 1699 रुपए में मेरे हिसाब से ठीक ठाक चीज है। बाकी फॉलो कर दो।